Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम है विक्की सिंघल और मैं हूँ एक मदर टीचर। और आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम सीखने वाले हैं शॉर्ट साउंड ऑफ आई। शॉर्ट साउंड ऑफ आई। आई की साउंड क्या होती है? जब मैंने आपको अल्फाबेट्स करवाए थे तब मैंने आपको क्या बताया था? आई सेज ई। आई सेज ई। तो आई का शॉर्ट साउंड क्या हुआ बेटा? आई का शॉर्ट साउंड हुआ ई। तो आई सेज ई, तो वही उसका शॉर्ट साउंड है बेटा। और लॉन्ग साउंड क्या होगा आई का? आई का लॉन्ग साउंड होगा उसका नाम। और उसका नाम क्या है? उसका नाम है आई। तो लॉन्ग साउंड क्या होगा? आई। वेरी गुड। तो जब हमारे पूरे शॉर्ट साउंड्स पूरे हो जाएंगे बेटा, उसके बाद हम करेंगे लॉन्ग साउंड। तो आज स्टार्ट करते हैं आई का शॉर्ट साउंड। ओके बेटा, चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, शॉर्ट और लॉन्ग बेटा ऑलरेडी बता चुकी हूँ मैं आपको। हमारा ए का शॉर्ट साउंड हमने कंप्लीट किया पिछली वीडियो में। उसमें था ए सेज आ, तो उससे रिलेटेड हमने वर्ड किए थे बेटा। अब हम करेंगे शॉर्ट साउंड ऑफ आई, यानी आई की शॉर्ट साउंड क्या है? ई। आई सेज ई। वेरी गुड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आई का शॉर्ट साउंड ई, तो ई ट इट। वेरी गुड। ई ट इट। तो वर्ड कैसे बनेगा? ब ई ट, बिट। ब ई ट, बिट। फ ई ट, फिट। फ ई ट, फिट। ओके बेटा, तो नेक्स्ट देखते हैं आर और डी हमको कौन सा साउंड देते हैं, यानी ई ड इड। ई ड इड। तो क ई ड किड। ओके, ई ड इड। तो वर्ड क्या बना? क ई ड किड। ड ई ड डिड। ओके, तो आई और डी के कॉम्बिनेशन से क्या बनता है? इड। और ऐसे मैंने दो वर्ड्स लिखे हैं बेटा, आप फाइंड आउट कर सकते हैं। बहुत सारे वर्ड्स हैं, अगर आपको चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं। मैं आपको और वर्ड्स भी प्रोवाइड कर दूंगी इन वर्ड फैमिलीज के रिलेटेड, जैसे इड है, इट है, इनके आगे भी बहुत सारे वर्ड्स हैं बेटा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट है ई ग इग। ई ग इग। तो वर्ड क्या बनाएंगे? ब ई ग बिग। फ ई ग फिग। ओके, तो आई और जी मिलके कौन से साउंड देंगे हमको? इग। ओके, ई ग इग। तो आगे बी लगा देंगे तो बिग, फिग। फाइन। चलिए नेक्स्ट क्या है? ई ब इब। ई ब इब। तो वर्ड क्या बनेगा? ब ई ब बिग। छोटे बच्चों को बांधते हैं ना गले में, जब वो उनको खाना खिलाते हैं तो क्या बांधते हैं उनके गले में? बिब। तो ब ई ब बिब। र ई ब रिब, रिब। फाइन। तो आई और बी मिलके कौन से साउंड दे रहे हैं हमको? ई ब इब। तो उससे रिलेटेड ये वर्ड्स हो गए बेटा। आगे कौन सा कॉम्बिनेशन है? ई प इप। ई प इप। तो वर्ड क्या बनेगा? ड ई प डिप। ल ई प लिप। ओके, तो कॉम्बिनेशन से क्या बना? इप डिप लिप। नेक्स्ट इ म इम। इ म इम। और वर्ड क्या बना है? ये स ल ई म स्लिम। ओके, यहाँ दो वर्ड्स हैं, वर्ड ब्लेंड है बेटा। एस एल का स्ल, स्ल ई म स्लिम। यहाँ पे ट्र, ट्र ई म ट्रिम। ओके, तो इस तरह से आई एम का जो है कॉम्बिनेशन हमें कौन सी साउंड दे रहा है बेटा? इम, इम। देखिए ई म इम, स्लिम ट्रिम।
न, इन, प, ई, न, पिन, ट, ई, न, टिन। ओके, तो ये हमारे कौन से वर्ड्स हैं बेटा? ये ऑलमोस्ट हमारे कॉन्सोनेंट वॉवल कॉन्सोनेंट, यानी आगे और पीछे हमारा एक कॉन्सोनेंट है और बीच में हमारा एक वॉवल है और वो हमको अपनी शॉर्ट साउंड दे रहा है। ओके, जब दो कॉन्सोनेंट के बीच में कोई वॉवल होता है तो वो अपनी शॉर्ट साउंड देता है। ओके, जिस तरह से इन सभी वर्ड्स में आई का शॉर्ट साउंड है। ओके, तो नेक्स्ट ये देखते हैं बेटा, ठीक है। आई एन, हमें इस कॉम्बिनेशन से हमें क्या साउंड आता है? इन, जैसे पिन, टिन। ओके, नेक्स्ट ल, इल, और डबल एल हमको कौन सी साउंड देता है? ल की साउंड ही देता है बेटा। डबल है ना, तो भी हमें ल की साउंड देता। तो ई, ल, इल, और ये बन गया हमारा ब, ई, ल, बिल। बिल पे करते हैं ना, बिल। और ये फ, ई, ल, फिल। फिलिंग द ब्लैंक्स होते हैं ना हमारे, फिल, फिल, फिल करना, फॉर्म फिल करना, दैट इज फिल। ओके, तो फ, ई, ल, फिल। तो आई और एल के कॉम्बिनेशन से हमें कौन सा साउंड आया? इल, इल। उससे हमने वर्ड बनाया बिल, फिल, मिल। इसी तरह से आगे बहुत सारे वर्ड्स बेटा बनते हैं। ठीक है, आगे ये है हमारा ये 3 वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें आई की साउंड शॉर्ट है बेटा। मैंने और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, हम बहुत यूज करते हैं, जैसे हिज, हिज, ह, ई, हिज। ओके, ई, इफ, ई, फ, इफ, ई, इज। ओके, ई, इज। तो ये हमारे 3 बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, मतलब जो आई से स्टार्ट होते हैं, जिनमें आई की कौन सी साउंड आ रही है? शॉर्ट साउंड आ रही है। ठीक है बेटा, तो ये सारे वर्ड्स आपने अभी देखे बेटा। इसे जो आई की जिसमें आई का जो क्या है वो शॉर्ट साउंड है, आई का शॉर्ट साउंड है। ठीक है बेटा, तो आगे इससे रिलेटेड आप अच्छे से और भी वर्ड्स ढूंढ सकते हैं, जिसमें लाइक जैसे इट है, इट से रिलेटेड बहुत सारे वर्ड्स हैं बेटा। मैंने अभी बोर्ड पे 2 वर्ड्स ही लिखे हैं, आप और ज़्यादा फाइंड आउट कर सकते हैं और अच्छे से उनको रीड करने की प्रैक्टिस करिए बेटा, उन्हें लिखने की प्रैक्टिस करिए। हाँ जी बेटा, अभी हमने देखा कि आई की शॉर्ट साउंड देखा हमने दूसरे कॉन्सोनेंट के साथ मिलकर वो क्या साउंड दे रहा है। जैसे आई, बी, इब पढ़ा हमने, आई, डी, इड पढ़ा, आई, एन, इन, आई, एफ, इफ, आई, एस, इज, वो हमने पढ़ा बेटा। अब हम पढ़ रहे हैं कि आई जब आई के पीछे आर लगता है। ठीक है, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जैसे ए आर, आर का साउंड देता है, उसमें मैंने आपको समझाया था जो हमारा आर है, जो हमारा कॉन्सोनेंट आर है, ये हमारे वॉवल्स के साउंड्स को क्या करता है? कंट्रोल करता है। क्या करता है? कंट्रोल करता है। ठीक है, तो जिस भी वॉवल के पीछे हमारे जो 5 वॉवल्स हैं, उनके पीछे जब आर लग जाता है तो उनकी जो साउंड होती है वो चेंज हो जाती है। ठीक है, अभी तक हमने जितने भी CVC वर्ड किए, यानी कॉन्सोनेंट वॉवल कॉन्सोनेंट वर्ड किए, जैसे हमने किया प, ई, न, पिन, इसमें आई जो है वो ई की साउंड दे रहा था। ठीक है बेटा, किस चीज की साउंड दे रहा था? वो ई की साउंड दे रहा था। पर अगर यहीं पे हमारा आर आ जाता है, आई के पीछे अगर हमारा आर आ जाता है तो इसकी साउंड जो होती है वो बेटा चेंज हो जाती है। पीछे आपने देखा था ए के साथ जब आर लगा हमारा, जैसे ए के साथ आर हुआ तो ये क्या बन गया था? आर, आर। तो वर्ड्स हमने क्या बनाए थे? कार, फार। ओके, इस तरह से। तो अब जैसे हमारा ये शॉर्ट साउंड ऑफ आई है, इसमें हमने सारे वर्ड्स किए, सब में वो कौन सी साउंड दे रहा था? ई की। पिन, फिन, बिन, टिन, ओके, इट, बिट, तो सब में ई की साउंड आ रही थी। पर अगर आई के पीछे आर आ जाता है तो हमारा ये बॉसी आर बोलते हैं, ये हमारा क्या है? बॉस है, इसको तो बॉसी आर भी बोलते हैं। ठीक है, बॉस है। तो ये जिस भी वॉवल के पीछे लग जाता है उसका साउंड क्या होता है? वो चेंज हो जाता है। ओके बेटा, उसका साउंड क्या होता है? चेंज हो जाता है। तो
शॉर्ट साउंड ऑफ ई नहीं है, ये ई आर ईयर नहीं है, अभी है अर। ओके, ये क्या है, अर की साउंड। ये दोनों मिलके हमको कौन सी साउंड दे रहे हैं, अर की साउंड दे रहे हैं। ओके, चलिए वर्ड्स देखते हैं बेटा। वर्ड्स में देखिए एस श की साउंड देता है। अभी मैंने ये किया नहीं है, आपको मैं आगे बताऊंगी कि दो कॉन्सोनेंट मिलके हमको एक सिंगल साउंड देते हैं। इसमें है एक, यहाँ पे है th थ की साउंड देता है बेटा। ओके, ch च की भी देता है और श की भी देता है। ओके, अभी देखिए इस पे हम ये वर्ड पढ़ते हैं अगर sh श अर ट शर्ट, श अर ट शर्ट। ओके, यहाँ पे ड और ट डर्ट, ओके। देन फ और स्ट फर्स्ट, फ और स्ट फर्स्ट। ओके, गर्ड, ग और ल गर्ड। ओके, ब और ड बर्ड, थ और ड थर्ड। यहाँ पे च और प चढ़। ओके बेटा, तो आई और आर, यानी आई के पीछे अगर आर लग जाता है तो आई का जो साउंड है वो चेंज हो जाता है। और कहीं पे भी बेटा हम इन वर्ड्स को हम अकेला नहीं पढ़ेंगे, ब ई नहीं पढ़ेंगे, बी नहीं पढ़ेंगे, हमेशा इसको अर करके पढ़ेंगे। इसको कॉम्बिनेशन को कभी भी हम तोड़ेंगे नहीं। ओके, इसको हमेशा हम क्या पढ़ेंगे, इकट्ठा पढ़ेंगे। अर, शर्ट, डर्ट, फर्स्ट, ओके, गर्ड, बर्ड, थर्ड, चर्ट। फाइन। तो ओके बेटा, ये था हमारा आई का साउंड, शॉर्ट साउंड। और अगर आई के पीछे आर आ जाता है तो वो शॉर्ट साउंड जो होता है वो चेंज हो जाता है हमारा, तो वो अर बन जाता है। ठीक है बेटा, तो ये था हमारा आई का शॉर्ट साउंड, और उसके साथ अगर आर आता है तो उसका साउंड चेंज हो जाता है। रिलेटेड वीडियो बेटा, और इससे रिलेटेड सारे वर्ड्स आप अच्छे से इनको लिखने की प्रैक्टिस करिए बेटा, पढ़ने की प्रैक्टिस करिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।